मित्रों नमस्कार। आज मैं आप लोगों को आयुर्वेद की सुप्रसिद्ध दवा आरोग्य वर्धनी गुटखा के बारे में बता रहा हूं, जिसको आप लोग प्रयोग करके उसका लाभ उठावें। आरोग्य वर्धनी गुटखा नाम से आपको डाबर, बैद्यनाथ या हर कंपनियां ये दवा बनाती हैं, उससे आप ले करके उसे प्रयोग करिए। उसके क्या क्या फ़ायदे हैं ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आरोग्य वर्धनी गुटखा सर्वप्रथम लीवर पे बहुत बढ़िया काम करती है। जिसका लीवर कमज़ोर हो, और लीवर जब कमज़ोर रहेगा तो जो भी आप खाएंगे वो खून नहीं बनाएगा। तो उसकी मजबूती को देने के लिए, लीवर को मजबूत करने के लिए आरोग्य वर्धनी गुटखा अवश्य आजमाएं। इसको खाने से खून की मात्रा बढ़ती है और कमज़ोरी दूर होती है। यह आपके जो लीवर संबंधित जो भी समस्याएं होती हैं वो सब आपकी दूर होंगी। ये कभी कभी लीवर कमज़ोर होगा तो कब्ज़ की शिकायत बनती है, और जब कब्ज़ होगा तो कफ भी बनता है। लेसदार कफ रहेगा या सफ़ेद सफ़ेद कफ निकलता है, खांसी भी आने लगती है। तो ऐसी दशा में आप आरोग्य वर्धनी गुटखा का 1 से 2 टैबलेट गुनगुने पानी के साथ प्रयोग करें, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। आपको आरोग्य वर्धनी गुटखा हम दिखा देना चाहते हैं। ये देखिए, ये आरोग्य वर्धनी गुटखा डाबर कंपनी की है मेरे पास। आप लोग सही देख पा रहे होंगे। कभी कभी जैसे उल्टी की शिकायत होने लगती है, जी मचलाने लगता है, ऐसी दशा में भी आरोग्य वर्धनी गुटखा बहुत लाभ करती है। तो मित्रों, आशा है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आप लोग इस वीडियो को आगे बढ़ाएंगे या और जानकारी चाहिए हमारे द्वारा तो इसमें कमेंट करिएगा आप, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।